बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद है कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से हों। दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना अज़ीज़ कैटल फार्म यूट्यूब चैनल और मैं हूं शहज़ाद चौधरी। तो माशाल्लाह जी, आज अज़ीज़ कैटल फार्म से शाम की अपडेट। आज डेट है जी 8 जुलाई 2023 और दिन है जी आज हफ्ते का, शाम का टाइम है। आज मौसम जो है वो बड़ा वीआईपी था, बारिश हुई है तो ठीक बारिश हुई है। ये चेक करें, गीला है सारा, चिकड़ मिकड़ है, नीचे गारा शरा बना हुआ है। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह जैसे ही हमारे जानवर डिलीवर हुए हैं तो सबसे पहले जो है वो सफाई हुई है फार्म की टोटली। तो उसके बाद जो है वो माशाल्लाह हमारे पास जो 2024 के पहले के जानवर थे ऑलरेडी वो माशाल्लाह आ गए हैं, 2024 के सीज़न में शामिल हो गए हैं। इनमें ये अब्दुल बासित साहब का आ गया, ये आ गया जी ब्लैक ब्यूटी माशाल्लाह आशिफ साहब की। आगे कीचड़ है जिस वजह से मैं आगे नहीं जा रहा। ये आ गया जी फैसल साहब का माशाल्लाह, ये आबद साहब का आ गया। तो माशाल्लाह जी बड़ा बेहतरीन है, ये भी हाइट वाइट इसमें माशाल्लाह आउट क्लास है। और ये महमूद साहब का आ गया। ये हमारे पास 2024 के जानवर हैं जी। तो ईद के बाद जो है वो काफ़ी टाइम के बाद वीडियो मैं शेयर कर रहा हूँ। उसकी रीज़न ये है कि ईद के फ़ौरन बाद लेबर जो है वो छुट्टी के ऊपर चलेगी हमारी। एक जो है वो बीमार है, एक की वो अपने ससुराल में गया हुआ है और एक जो है उसके मकान वगैरह बन रहे हैं। सिर्फ़ एक भाई अरशद साहब हैं हमारे साथ इधर मौजूद फार्म के ऊपर। तो सारा काम जो है सुबह भी और शाम के टाइम खुद साथ करवाना पड़ता है। तो उम्मीद है कि एक दो दिनों के अंदर अंदर हमारे बंदे जो हैं वो वापस आना शुरू हो जाएंगे। तो इंशाअल्लाह ताला कोशिश करेंगे कि आज से इंशाअल्लाह ताला आपको प्रॉपर अपडेट करें डेली बेस के ऊपर। यूट्यूब के ऊपर भी हमारा फेसबुक पेज है अज़ीज़ कैटल फार्म के नाम से, उस वहाँ पे भी इंशाअल्लाह ताला आपको वीडियोस मिलेंगी देखने के लिए डेली बेस पे। बाकी 2024 के जो पलाई के रेट हैं हमारे, वो हमने पहले भी शेयर किए हैं। मैं एक मरतबा फिर से रिवीजन कर दूं कि हमारे जो 2024 के जानवर हैं ये वेट के हिसाब से होंगे। पलाई के जो रेट हैं 2024 के वो पलाई वेट के हिसाब से होगी। अगर एक कोई दोस्त बछड़ा ले रहा है तो उसका वज़न 150 केजी है या 200 केजी है तो उस हिसाब से उसको कैटेगरी में रखा जाएगा। हमारे पास जो सबसे बड़े जानवर हैं इसमें ये जिधर दानियाल साहब का खड़ा है, कलीम साहब का खड़ा है और ये तौसीफ साहब का खड़ा है चीता प्रिंट। ये वाली खुरली हमारी 400 से 500 केजी वाली है। तो इसकी पलाई जो है हमारी 25,000 रुपये है और इसमें 400 से ऊपर 500 केजी तक जो है हमारी 25,000 पलाई है। उसके बाद हमारे पास ये वाले बछड़े आ जाते हैं। इनका वेट है जी 300 से लेके 400 केजी तक। इनमें ये हुज़ैफ़ा साहब का है, महमूद साहब का आ गया, आबद साहब का आ गया, महमूद साहब का ये चुलस्तानी आ गया, ये फैसल साहब का आ गया, ये दोनों फैसल साहब के। और इसके साथ ये आ गया सुलेमान साहब का, ये अली साहब लाहौर से, और अब्दुल बासित साहब का आ गया, आशिफ साहब का। ये सारे बछड़े हमारे पास 20,000 रुपये के पैकेज के ऊपर हैं। तो इसके बाद हमारे पास आता है 200 से ऊपर 300 केजी तक का जो लाइव वेट। इसमें हमारे पास ये माशाल्लाह आ गया 229 नंबर मसरूर साहब का, फैसल साहब का आ गया, जलाल साहब का आ गया। और इसमें ये हमारे पास माशाल्लाह डॉक्टर गुलाम फरीद साहब का, और ये आ गया जी सुफियान नवीस साहब का, यह नईम साहब सिंह सांगड़ से, अली साहब सियालकोट से, और ये भी मेरे ख्याल में अली साहब का ही है। तो इनकी जो पैकेज है इनका 16,000 रुपये 16,500 रुपये है एक महीने का एक जानवर का। ठीक है, इसमें मेडिसिन शामिल है। तो अगर कोई दोस्त खस्सी करवाता है या सींग वगैरह बनाता है, खुरब वगैरह बनवाता है तो उसके लहदा से चार्जेस होंगे। अगर कोई घी देता है, दूध देता है या एक्स्ट्रा वंडा डलवाता है, एक्स्ट्रा वंडे की वैसे ज़रूरत नहीं है
अभी हमारे पास जो भी बछड़े हैं उनका जो हमारा समझे कि जो पैकेज चल रहा है हमारा, वो स्पेशल प्रोटोकॉल का है। चाहे वो 13,500 पे है, 16,500 पे है, 17,500 के और 20,500 पे, 20,000 पे है या 25,000 पे, तो सब का जो रेट है वो हमारा स्पेशल प्रोटोकॉल वाला है। तो उसके बाद हमारा 1 केजी से लेके 200 केजी तक जो रेट है उसका हम 13,500 रुपये ले रहे हैं। वज़न के हिसाब से, कहने का मतलब है वज़न के हिसाब से हमारा पैकेज है। तो जो दोस्त भी बछड़ा परचेज़ करेगा, जैसे उसका बछड़ा अजीज़ कैट फार्म के ऊपर डिलीवर होगा तो सबसे पहले उसका वज़न होगा। वज़न होने के बाद जो है वो ऑटोमेटिकली अपने वेट के, अपने प्रोटोकॉल के ऊपर जो खुरली है उसके ऊपर वो शिफ्ट हो जाएगा। अगर वो 150 से 200 केजी तक का हुआ तो वो चला जाएगा हमारी ये छोटी खुरली जो है, जिसके ऊपर हमारे सबसे छोटे बच्चे हैं, ये वाली खुली के ऊपर। और अगर इससे बड़ा हुआ तो इस खुले के ऊपर आ जाएगा, और अगर इससे भी बड़ा हुआ तो इसके साथ वाले, अगर सबसे बड़ा यानी 400 से 500 केजी वाला होगा तो इस खुले के ऊपर आ जाएगा। जिधर तौसीफ साहब का चीता खड़ा है तो इसके ऊपर 400 से 500 से ऊपर जो होगा उसका हम लेंगे 25 से 30,000 रुपये। तो ये अली साहब का आ गया, ये मोहसिन साहब का यूके से, ये अब्दुल बासित साहब का आ गया, और इसके साथ तौसीफ साहब का आ गया। तो इंशाल्लाह ताला ये 2024 का हमारा सीज़न 4 जो है ये आपको पिछले तीनों सीज़न से बहुत ज़्यादा बेहतर नज़र आएगा। इसमें आपको जानवरों की पलाई के हवाले से भी बेहतरी नज़र आएगी, क्योंकि इसमें हमारे टोटल जानवर ही स्पेशल प्रोटोकॉल के ऊपर हैं, और दूसरे नंबर के ऊपर हमारी मैनेजमेंट भी इंशाल्लाह ताला आपको पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर आएगी। तो जानवरों को कैटेगरी के हिसाब से इंशाल्लाह ताला हमारी कोशिश होगी कि हम रस्सी डालें। तो चक्कर नहीं लगा, मैं फ्री नहीं हुआ। जैसे मैं फ्री हूँगा बाज़ार गया तो इंशाल्लाह ताला 4-5 कलर की मैं रस्सी लेके आऊँगा। तो हमारे जो सबसे बड़े बछड़े होंगे उनको एक मिसाल है कि रेड हम रस्सी डालेंगे। एक जो हमारा 300 से 400 केजी वाले हैं उनको हम ग्रीन डाल देंगे। जो हमारे 200 से 300 केजी वाले हैं उनको हम वाइट रस्सी जो है वो डाल देंगे। और जो हमारा 1 केजी से लेकर 2 केजी तक होंगे तो उनको हम येलो रस्सी डालेंगे। तो इस हिसाब से जो भी हमारे पास बंदा, एक फॉर एग्ज़ाम्पल लेबर के ऊपर नया आता है तो उसके लिए भी आसानी होगी कि बछड़ा किधर बांधना है। वो जिस कलर की खुली होगी उस कलर की रस्सी वाले जानवर उसी के ऊपर शिफ्ट हो जाएंगे। तो इंशाअल्लाह ताला बाकी डेली बेस पे जो है वो अपडेट करने की रवायत जो है वो अजीज़ कैट फार्म की वो बरकरार रहेगी। आपको अजीज़ कैट फार्म के ऊपर भी वीडियो देखने के लिए मिलती रहेगी, और सुपर टीवी के ऊपर भी इंशाअल्लाह वीडियो देखने के लिए मिलेगी, और DGF लाइफ स्टार तारक चौधरी साहब, तो वहाँ से भी इंशाअल्लाह ताला वो भी इंशाअल्लाह ताला इस साल जो है वो डेली बेस पे वीडियो देंगे। कोशिश करेंगे डेली बेस पे वीडियो आपको हमारे किसी न किसी चैनल के ऊपर तो डेली बेस पे मिलेगी वीडियो। तो जो भी दोस्त बछड़ा ऑनलाइन लेता है तो वो वज़न की बात करके ले। हमारे साथ इधर अरफान साहब गुजरांवाला से उनका बछड़ा आया था, कल तारक भाई ने वीडियो में दिखाया भी था। वो चला गया वापस क्योंकि उनका वेट का काफ़ी फ़र्क था। तो बाकी वेट की बात करके लें, और इंशाअल्लाह ताला बेहतरीन पैकेज, सस्ती पलाई और होम डिलीवरी की सहूलत के साथ अजीज़ कैट फार्म का सीज़न 4 जो है वो शुरू हो चुका है। बुकिंग जारी है। जो दोस्त अपना बछड़ा पलवाई के लिए देना चाहें तो वो रब्ता कर सकते हैं। जो नंबर स्क्रीन के ऊपर चल रहे हैं, कॉल और व्हाट्सएप की सहूलत मौजूद है। बेहतरीन माशाल्लाह आपको सर्विस मिलेगी, बेहतरीन किस्म की पलाई। तो माशाल्लाह बहुत दोस्तों ने जो है वो बछड़ों को पसंद किया। मैंने खुद डिलीवर किए हैं ऑलमोस्ट 60 से 70% बछड़े जो हैं वो मैंने डिलीवर किए हैं, और बाकी के जो 30% थे वो शाहद साहब ने जो है वो डिलीवर किए हैं हमारे। तो माशाल्लाह जी, जिस दोस्त को भी बछड़ा दिया है उन्होंने बहुत पसंद किया है, और हर दोस्त ने जो है वो फ़ीडबैक बहुत ही अच्छा दिया है। व्हाट्सएप के ऊपर भी फ़ीडबैक मिलता रहा हमें, और इसके साथ साथ हमें वीडियो के ऊपर भी आता रहा है फ़ीडबैक। मैंने कल भी लगाया था, आज भी वीडियो एक लगाई है माशाल्लाह साकब मैथ साहब की सियालकोट से। तो ये दोस्तों का प्यार और मोहब्बत है जी। तो माशाल्लाह बड़ा बेहतरीन गोश्त निकला है जानवरों के, पिंक गुलाबी और चर्बी ना होने के बराबर। तो ये जी अजीज़ कैट फार्म की जो है वो पलाई का और मीट का जो स्टैंडर्ड है
वो स्टैंडर्ड आप कह सकते हैं कि जो गोश्त आप एक्सपोर्ट करते हैं उस स्टैंडर्ड के बराबर का होता है। किसी किस्म की हम इनको वो खुराक नहीं देते जिससे इनके मसल्स निकलें, ये बड़े बैल बने, इनके ऊपर चर्बी चढ़े। तो ना इनको इंजेक्शन देते हैं, ना कैप्सूल देते हैं, ना कुछ भी ऐसा नहीं है। इंशाल्लाह टोटल ऑर्गेनिक फीड के ऊपर पलाई के जानवर हमारे तैयार हो रहे हैं। बाकी छोटी सी वीडियो इसको लाइक भी करें, शेयर भी करें, बाकी दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह सुबह मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।